रेगिस्तान के दरमियान एक दिन तोता और इसका बच्चा बहुत सारे सोने के सिक्के लेकर आए और उन्होंने फैसला किया कि वो उन सिक्कों से अपना एक खूबसूरत घर बनाएंगे। दोनों तोते खुशी खुशी काम में लग गए और चंद ही दिनों में उनका चमचमाता हुआ सोने का घर तैयार हो गया। फिर उन्होंने घर के अंदर एक सोने का सोफा रखा, एक नया टीवी लगाया और बड़े तोते ने रंग बरंगे गुब्बारे लाकर घर को खूबसूरती से सजा दिया। अब वो दोनों अपने सुनहरी घर में खुशी खुशी रहने लगे। तोते के लिए लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।